अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर कासिम रज़ा है। आज इस लेक्चर में हम आपको वेंटिलेशन के बारे में बताएंगे कि वेंटिलेशन क्या है, वेंटिलेशन जो है वो कितने टाइप्स की है और वेंटिलेशन जो है उसमें कितने साइकिल होते हैं और वर्क कैसे वो करती है। और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि वेंटिलेशन की जो है वो कितने मोड्स होते हैं, अब ये मोड कैसे बनते हैं, ये कैसे वर्क करते हैं और इस वेंटिलेशन में जो आर्टिफिशियल वेंटिलेशन है उसमें जो है क्यों उसकी ज़रूरत पेश आती है और उसमें जो बेसिक चीज़ें हैं सेट करने के लिए वो कौन कौन सी होती हैं। तो इसको स्टार्ट करते हैं अभी। तो सबसे पहले तो वेंटिलेशन आपको पता है कि ये एक जो है नेचुरल प्रोसेस है और इसमें जो इंस्पिरेशन है वो एक्टिव होती है और एक्सपायरेशन जो है वो पैसिव होती है। तो इसको अगर फेजेस में हम करें तो इसके दो ही फेजेस हैं, इंस्पायरेटरी फेज़ है और एक्सपायरेटरी फेज़ है। अब इंस्पायरेटरी फेज़ है, ज़ाहिर है कि वो एक्टिव है तो उसमें डिफरेंट मसल्स हैं। सबसे प्रिंसिपल मसल जो है वो डायफ्राम है, उसके बाद इंटरकॉस्टल हैं, स्केलिंग्स हैं, तो मल्टीपल मसल हैं उसके लिए, जो सेसरी मसल जिनको कहा जाता है। तो प्रिंसिपल मसल कौन सा है? डायफ्राम है, और डायफ्राम जो है उसको फ्रेनिक नर्व सप्लाई करती है। तो इसी तरीके से अगर आप देखें तो जो एक्सपायरेशन है वो एक पैसिव प्रोसेस है, इलास्टिक रिकॉयल होती है और जो उसकी वजह से वापस जो है आपका थ्रेसिक केज की कॉन्ट्रैक्शन की वजह से वापस आपकी एक्सपायरेशन होती है। तो ये एक फिजियोलॉजी है। तो इसमें फिजियोलॉजी में जो है और एनाटॉमी फिजियोलॉजी इसके लिए एक लंबा प्रोसेस है। ये सिर्फ आपका फॉर द पर्पज़ ऑफ अंडरस्टैंडिंग मैंने ये यहाँ पे बात नहीं आपको बताई है। तो उसके बाद अब इसमें देखें कि जो वेंटिलेटर है उसकी दो टाइप्स होती थी पहले। सबसे पहले जो है वो नेगेटिव प्रेशर वेंटिलेटर होते थे। नेगेटिव प्रेशर वेंटिलेटर वो होते थे जिसको आयरन लंग भी कहा जाता था। एक बहुत बड़ा सा यानी कि एक बॉक्स होता था जो कि मेटल का बना हुआ होता था और पूरे के पूरे पेशेंट को उसके अंदर डाल दिया जाता था और उसकी गर्दन सिर्फ इधर से बाहर होती थी। अब उसमें नेगेटिव प्रेशर जनरेट किया जाता था। नेगेटिव प्रेशर चेस्ट को पुल अप करने के लिए जनरेट किया जाता था और उसके बाद फिर बंदा इंस्पायर करता था, ऐसे ही जैसे मेरी चेस्ट अभी आप देख रहे हैं रेज़ हो रही है, और उसके बाद फिर वो रिलीज़ होता था। उसके पहले होता था और उसके बाद 1955 में फ़र्स्ट टाइम पॉजिटिव प्रेशर वेंटिलेटर यूज़ किया गया। उसकी वजह ये थी कि आपको पता है कि सारी दुनिया रिसर्च करती है और कोई ना कोई नई चीज़, नई टेक्नोलॉजी लेके आती है जिसमें ह्यूमन जो हैं और इवन के जो एनिमल्स हैं उनके लिए भी आसानी रहे। तो उसमें रिसर्च की गई और पॉजिटिव प्रेशर वेंटिलेटर फर्स्ट टाइम 1955 में इंट्रोड्यूस करवाया गया और यूज़ हुआ उसका। तो नेगेटिव प्रेशर में क्योंकि पूरा नेक बाहर होता था, कोई इंट्यूबेशन नहीं होती थी, ना उसकी ज़रूरत होती थी, ना उसका कॉन्सेप्ट था। तो इसका मतलब है कि जो बाकी कॉन्सेप्ट इंट्यूबेशन का और बाकी चीज़ों का है ये भी पॉजिटिव प्रेशर वेंटिलेटर के साथ ही आया। तो इसमें याद रखने की बात ये है कि जो आयरन वेंटिलेटर थे या नेगेटिव प्रेशर वेंटिलेटर थे उसमें पूरी बॉडी क्योंकि अंदर होती थी तो उसका साइड इफ़ेक्ट ये होते कि बेड सोर और बाकी चीज़ें बनना शुरू हो जाती थी, तो पेशेंट अंदर ही गल जाता था। ठीक है, जिसको ज़्यादा प्रोलॉन्ग वेंटिलेशन चाहिए होती थी तो उसके अंदर ही उसमें काफ़ी सारे प्रॉब्लम्स होना शुरू हो जाते थे, जो कि बेड रिडन पेशेंट्स में अभी आप देखते हैं, और उसमें पेशेंट को टर्न नहीं कर सकते थे और बहुत सारी इसकी और कॉम्प्लिकेशंस थी। तो पॉजिटिव प्रेशर वेंटिलेटर आए तो उसके साथ ही इसका जो इंट्यूबेशन का प्रोटोकॉल इंट्रोड्यूस हुआ, ट्यूब डाल के उसके साथ पेशेंट को पॉजिटिव प्रेशर यानी कि प्रेशर जो मैकेनिकल वेंटिलेशन के ज़रिए प्रेशर बाहर से दे के तो लंग की एक्सपेंशन करने का ये एक्सपेरिमेंट किया गया और 1955 में फ़र्स्ट टाइम पॉजिटिव प्रेशर वेंटिलेटर आया। अब पॉजिटिव प्रेशर वेंटिलेटर, क्योंकि पॉजिटिव प्रेशर वेंटिलेटर इसमें पूरी बॉडी है, उसका प्लस पॉइंट ये था कि उसमें फ्रीक्वेंट टर्निंग आप कर सकते थे, उसमें पेशेंट की बेड सोर आप कर देख सकते थे कि कहीं डेवलप तो नहीं हो रहे। जिस तरीके से अभी आप देख रहे हैं ये तो बहुत एडवांसमेंट अभी आ गई है, अभी तो इंटेलिजेंट वेंटिलेटर आ गए। तो ये जो है अभी तो बहुत ज़्यादा, अभी जो मैं चीज़ें आपको बताऊंगा ये बहुत एडवांसमेंट आ गई है। तो जिस वक्त उस वक्त वेंटिलेटर आए हैं तो पॉजिटिव प्रेशर वेंटिलेटर हैं, तो उसमें फिर ये है उसी कॉन्सेप्ट को आपने ज़हन में रखना है और ये देखना है कि जब पॉजिटिव प्रेशर वेंटिलेटर यूज़ हो रहा है तो आपने देखना है क्या ये पेशेंट को एक्सपायर करने का टाइम भी दे रहा है कि नहीं दे रहा। सबसे पहली इंपॉर्टेंट बात ये है, ठीक है। उसके बाद आपको इसके मोड्स का पता होना चाहिए, और मोड से पहले मैं आप को इसकी थोड़ा सा प्रोसेस बता दूं कि इसमें जो वेंटिलेशन है इसके 3 साइकिल होते हैं। 3 साइकिल हैं बेसिकली, और इनको साइकिल इसलिए कहा जाता है कि बाय द वे द इंस्पिरेशन
टर्मिनेटेड आर इंस्पिरेशन एंड, यानी कि जिस प्रोसेस से या जिस एक प्रिंसिपल के ऊपर इंस्पिरेशन या टाइडल वॉल्यूम आपका एंड होता है उसको साइकिल कहते हैं। जिस तरीके से पहले मैंने आपको बताया कि इंस्पिरेटरी और एक्सपायरेटरी फेज़, आप इंस्पिरेटरी फेज़ को अगर आप लें तो इंस्पिरेटरी फेज़ आपका वो है कि जिसमें आप कह लें कि ये साइकिल टर्मिनेट हो जाएगा इंस्पिरेशन के बाद, ठीक है। अब उसके लिए डेफिनेटली ये कंप्यूटर सिस्टम है, इसमें उसको कमांड देनी है कि इतना प्रेशर हो, इसके लिए इस साइकिल को समझना ज़रूरी है। तो 3 साइकिल हैं, सबसे पहले टाइम साइकिल, वॉल्यूम साइकिल एंड प्रेशर साइकिल, ठीक है। टाइम साइकिल, वॉल्यूम साइकिल और प्रेशर साइकिल, 3 साइकिल हो गए। सबसे पहले मैं प्रेशर साइकिल की वेंटिलेटर की बात करूँगा। और जब 2 साइकिल मिलते हैं आपस में तो मोड बनता है। अभी ये जो आप वेंटिलेटर्स के ऊपर देखते हैं ये मोड्स हैं बेसिकली, ये साइकिल्स नहीं हैं। तो साइकिल को समझना ज़रूरी है, तो फिर आपको प्रॉपर वेंटिलेटर कोई भी आप देखेंगे तो आप उसको समझ जाएंगे। तो ये जो है इसमें अब आप देखें कि 3 साइकिल आपको मैंने बता दिए, क्योंकि इस वाले लेक्चर में सिर्फ बेसिक्स ऑफ वेंटिलेटर्स मैं आपको बता रहा हूँ। एडवांस ऑफ वेंटिलेशन अगर किसी ने पढ़ने हो, देखने हो तो इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट लेक्चर्स में आएंगे। तो 3 साइकिल हो गए, तो 2 साइकिल अगर मिलेंगे तो एक मोड बनेगा, ठीक है। और इसका बाकी मैंने आपको प्रोसेस बता दिया। अब मोड कौन कौन से हैं, ठीक है। इसमें स्पॉन्टेनियस मोड भी हैं, इसमें जो हैं वो डिफरेंट मोड्स हैं। इसमें प्रेशर मोड है, वॉल्यूम मोड है और टाइम साइकिल मोड। टाइम साइकिल जो है वो हाई फ्रीक्वेंसी वेंटिलेटर होते हैं, छोटे बच्चों में यूज़ होते हैं, ठीक है। और जो टाइप्स हैं वेंटिलेटर की, वो अब मोड्स कौन कौन से मोड्स हैं, उसमें वॉल्यूम के अलग से मोड्स हैं और प्रेशर के अलग से मोड्स हैं। जो प्रेशर मोड्स हैं उसमें डेफिनेट सी बात है कि पॉजिटिव प्रेशर वेंटिलेटर है तो वेंटिलेटर पॉजिटिव प्रेशर ही है। इससे में कमांड आप वेंटिलेटर जो है आपका आप कह रहे हैं कि जो अचीवमेंट आपने करनी है या जो टाइडल वॉल्यूम अचीव करना है उसके लिए आप कौन सी दे रहे हो, टाइम की दे रहे हो प्लस 7 वॉल्यूम की दे रहे हो, टाइम की दे रहे हो प्लस 7 प्रेशर की दे रहे हो, तो ये कंसीडर करना ज़रूरी है। तो जो प्रेशर साइकिल वेंटिलेटर होते हैं उसमें क्या कहते हैं कि प्रेशर इज़ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू टाइडल वॉल्यूम। मतलब अगर प्रेशर को इंक्रीज़ करते जाएंगे तो टाइडल वॉल्यूम इंक्रीज़ होता जाएगा, ठीक हो गया। अब ये जो हैं ये सेफ़ होते हैं उन लोगों में जिनमें कोई लंग डिजीज़ है, कि उसमें प्रेशर कंट्रोल, आप एयरवे का प्रेशर जो है वो अपने कंट्रोल में रख लेते हैं। तो प्रेशर कंट्रोल है। अब इसके आगे सब मोड्स हैं, जो जनरल मोड्स हैं ना वो सारे मोड सेम ही रहेंगे। फॉर एग्जांपल SIMV, इसको कहते हैं सिंक्रोनाइज इंटरमिटेंट मैकेनिकल या मैंडेटरी वेंटिलेशन। इसी तरीके से आ जाता है CMV, कंटिन्यू मिनट वेंटिलेशन या मैकेनिकल वेंटिलेशन, ठीक है, या कंटिन्यू मैंडेटरी वेंटिलेशन। तो इसको आप कोई भी डिफरेंट स्कूल ऑफ थॉट है तो मैं आपको सब का बता रहा हूँ, तो उसमें आप इसमें से कोई भी चीज़ लिख देंगे। मैकेनिकल वेंटिलेशन भी CMM को मैकेनिकल भी एज ले लेंगे आप, तो बात समझ आ जाएगी कि ये मैकेनिकल है और वो चीज़ आपको अगले बंदे को समझ आ जाएगी कि बंदा क्या कर रहा है। तो SIMV सिंक्रोनाइज इंटरमिटेंट मैकेनिकल वेंटिलेशन, उसके बाद CMV कंटिन्यू मैकेनिकल या मैंडेटरी वेंटिलेशन, ठीक है। उसके बाद आ जाता है प्रेशर असिस्टेड प्रेशर रेगुलेटेड वॉल्यूम कंट्रोल APRVC, ठीक है। और इसी तरीके से अगर आप चले जाएं, अब इसके साथ अगर आप P लगाएंगे तो इसका मतलब है ये प्रेशर मोड्स हैं सारे के सारे, ठीक है। और अगर इसके साथ आप V लगा देंगे तो इसका मतलब है वॉल्यूम है। अगर V में लगाऊं और साथ लगूं V SIMV, इसका मतलब है वॉल्यूम SIMV, मतलब इसमें वॉल्यूम आपके पास कंट्रोल है। तो पहले मैंने आपको अगर P लगाएंगे तो इसका मतलब है प्रेशर कंट्रोल है। तो प्रेशर का मैंने आपको बता दिया कि प्रेशर में आपने क्या करना है, उसमें आपने टाइडल वॉल्यूम ये देखना है और पेशेंट को साथ क्या करना है, आपने टाइडल वॉल्यूम आपने देखना है उसमें कि क्या इतना 500 टाइडल वॉल्यूम फॉर एग्जांपल आप अचीव करना चाहते हैं तो कोशिश करनी कि प्रेशर कंट्रोल को उतना ही बढ़ाएं जितना कि प्रेशर आपको टाइडल वॉल्यूम चाहिए, और उससे ज़्यादा कर देंगे तो लंग उसमें ब्रस्ट हो जाएगा, उसमें यानी कि न्यूमोथॉरक्स पेशेंट को हो जाएगा। तो इसमें आपने जो पीक एयरवे प्रेशर है प्रेशर मोड्स में वो आपने इसमें मॉनिटर करना है। जो प्रेशर मोड्स हैं उसमें आपने क्या चीज़ करनी है, उसमें आपने टाइडल वॉल्यूम देखना है। प्रेशर मोड्स में आपने टाइडल वॉल्यूम देखना है, और जो वॉल्यूम मोड है उसमें आपने वॉल्यूम क्योंकि पेशेंट को दिया होगा कि इतना टाइडल वॉल्यूम हो, तो उसमें आपने पीक एयरवे प्रेशर आपने देखना है कि एयरवे का प्रेशर बहुत ज़्यादा तो नहीं कर दिया इसने, ठीक है। इसके अलावा बाईपैप है, ये एक मोड है। स्पॉन्टेनियस ब्रीदिंग है, ठीक है, स्पॉन्टेनियस वेंटिलेटर है ये है। CPAP है, बाईपैप है। CPAP का मतलब है कंटिन्यू पॉजिटिव एयरवे प्रेशर,
ठीक है। इसी तरीके से बाई लेवल या बाई पैप का मतलब है बाई लेवल इंटरमिटेंट पॉजिटिव एयरवे प्रेशर। तो ये 5-6 मोड्स हैं जो कि आपको मैंने बता दी हैं, इसकी एक्सप्लेनेशन भी बता दी है। तो इसमें जो बेसिक चीज़ होती है वो यही है कि मोड आपको पता होना चाहिए कि कौन सा मोड है, ताकि आप वेंटिलेटर के ऊपर जाएं तो आपको पता चल जाए कि प्रेशर मोड है, वॉल्यूम मोड है, CMV प्रेशर CMV मोड है। तो वो जो भी होगा तो वो आपको वहाँ पे पता चल जाएगा प्रेशर है या वॉल्यूम है। जो टाइम साइकिल वेंटिलेटर है वो आपको पता है कि वहाँ पे यूज़ होते हैं ज़्यादातर बच्चों में, मैंने पहले हाई फ्रिक्वेंसी वेंटिलेटर होते हैं। और इसके अलावा बेसिक्स हैं जो कि बेसिक चीज़ हर एक वेंटिलेटर में होगी, वो उसका रेस्पिरेटरी रेट होगा, टाइडल वॉल्यूम होगा, ठीक है। इसके अलावा उसका ट्रिगर होगा, IE रेशो होगी, इंस्पायरेटरी एक्सपायरेटरी रेशो होगी, FiO2 फ्रिक्शन ऑफ इंस्पायर्ड ऑक्सीजन होगी, ठीक है। तो ये चीज़ें हर वेंटिलेटर में कॉमन होंगी। तो उसके अलावा अगर कोई चीज़ चेंज होनी है तो वो उसमें एडिशनल होगी। तो फॉर एग्जांपल किसी में लंग डायनामिक्स है तो ये एक एडवांस चीज़ आ जाती है। तो बेसिक जो चीज़ें हैं वो यही हैं जो हर वेंटिलेटर में होती हैं, और जब आपने वेंटिलेशन देखनी है तो उसमें यही चीज़ें देखनी है, उसमें समरी आप देख रहे होते हैं और उसमें काफ़ी सारी चीज़ें आ रही होती हैं। तो उसमें आपने इन्हीं चीज़ों के ऊपर फोकस करना है। आपको पता होना चाहिए कि मोड कौन सा है और ये कब कब यूज़ करना है। अब इसी तरीके से वेंटिलेशन 2 टाइप्स की होती है, एक तो इन्वेसिव है, दूसरी नॉन इन्वेसिव है। अब इन्वेसिव जो है कि जिसमें आपकी कैविटी, इनसाइड कैविटी हो, ट्यूब हो, ट्रेकियोस्टमी हो या ट्यूब ETT डली हुई हो, एंडोट्रैकियल ट्यूब जिसको कहते हैं, या कि नॉन इन्वेसिव जिसमें मास्क लगा हुआ होता है, ठीक है। तो इसमें बाई पैप, सी पैप ये मोड वेंटिलेटर के ही हैं, लेकिन इसमें क्या है कि इसमें जो है आपका नॉन ऊपर से मास्क लगा हुआ होता है, ठीक है। तो ये चीज़ें आपने कंसीडर, अभी तक मैंने आपको मोड जो बताए हुए कौन कौन से मोड हैं, वो SIMV मोड आपको मैंने प्रेशर SIMV बताया, दूसरा वॉल्यूम SIMV है, इसी तरीके से प्रेशर CMV है और वॉल्यूम CMV है। इसी तरीके से जो है आपका नेक्स्ट जो है APRVC है, ठीक है, प्रेशर रेगुलेटेड वॉल्यूम कंट्रोल, PRVC भी इसको कहते हैं, प्रेशर रेगुलेटेड वॉल्यूम कंट्रोल PRVC, ठीक है। ये भी इसका मोड है। तो इसके अलावा स्पॉन्टेनियस है, बाईपैप है जिसको बाई लेवल प्रेशर कहते हैं, और सी पैप है। ये वाले मोड हैं, ये आपने याद रखने हैं और हर वेंटिलेटर में मोस्टली ये यूज़ होते हैं, ठीक है। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच, अल्लाह हाफ़िज़।